स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब बटन को दबाकर साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाएं ताकि आप तक पहुंचती रहे आने वाली हर यूज़फुल वीडियो। तो चलें स्टार्ट करते हैं। मेरी अपकमिंग वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को पुश कर लें ताकि आप तक पहुंच सके मेरी आने वाली हर वीडियो। अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा हाज़िर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।